I've got with me India's very popular, the only chef to receive a presidential award in a standalone category, Chef Sabi Gurai. So Yeah. he's got me some chicken tangdi. मैं हमेशा ना लोगों से अपनी रील्स में क्वेश्चन पूछता था, हाँ, एक कुक और शेफ में फ़र्क क्या है? उसका आंसर कहीं ना कहीं दिख रहा है दिख रहा है। सर जो गाइस, सो आई ऑलवेज यूज्ड टू से कुक और शेफ में बहुत फ़र्क होता है। आजकल हर बंदा अपने खाने को इंस्टाग्राम पे दिखा के अपने आप को कहता है आई एम शेफ सो एंड सो फलाना ढिमकाना। तो गाइस शेफ और कुक में जो फ़र्क होता है आप यहाँ देख सकते हो।